लड़कियां तो फालतू में बदनाम है कि घुटनों में दिमाग होता है, असली बहन के लोड़े तो ये है। यार चला लेना भाई प्लीज, बहुत दर्द हो रहा है मेरे। अच्छा चल ठीक है, पीछे हो। लेकिन एक बात याद रखना, मैं गाड़ी 100-150 की स्पीड से कम नहीं चलाता। दिमाग देख रहे हो बहन के लोड़ों का। 100 सीसी की गाड़ी 200 पे भगाएंगे, 600 सीसी वाली गाड़ी भागती है 200 की स्पीड पे। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये? हेलो माँ, आज तुम मेरे से की रोटी मत बनाना, हो सकता है मैं घर आऊँ भी या नहीं। तू है ना घर जाने के लायक नहीं है, तू थोड़ा है टर्न लेना तुम पागल खाने की तरफ।